तो शुरुआत करना चाहूँगा मैं अपने पहले शेर से, जो मेरा इंट्रोडक्शन है कि फिर चुपके से याद आ गया कोई, फिर चुपके से याद आ गया कोई, इन हंसती आँखों को रुला गया कोई। कैसे शुक्रिया अदा करे ये तेरा अभिषेक सागर, कैसे शुक्रिया अदा करे ये तेरा अभिषेक सागर, एक इंजीनियर को शायर बना गया कोई। सो पहला शेर मैं अपने वतन की नज़र करना चाहूँगा। ये स्टेटस यहाँ से निकला था कि कुछ लोग स्टेटस लगा रहे थे देशभक्ति के, और अचानक से वो हिंदू मुस्लिम पर उतर आते हैं। तो उसी पर आया कि ये लोग जो देशभक्ति दिखा रहे हैं स्टेटस पे, जब वार हुआ था देश पे तब क्यों इतने बेबस थे? देशभक्ति है अगर तो भारत को तुम एक बनाओ। ये अपने स्टेटस पे हर रोज मोदी कांग्रेस तो ना चिल्लाओ। सोचो सोचो कि हर रोज ये हिंदू मुस्लिम वाले स्टेटस कहाँ से आते हैं। सोचो कि हर रोज ये हिंदू मुस्लिम वाले स्टेटस कहाँ से आते हैं। अगर हम सब देशभक्त हैं तो जहर कौन फैलाते हैं? अगर हम सब देशभक्त हैं तो जहर कौन फैलाते हैं? और कौन है वो जो ऐसे मैसेज फॉरवर्ड करते हैं? कौन है जो ऐसे मैसेज फॉरवर्ड करते हैं और नफरत का जहर हमारी रगों में भरते हैं? और हम जाने अनजाने में किस हिंदू मुस्लिम से नफरत करते हैं? क्योंकि जो मेरे पास हैं वो सब मेरे अपने हैं, क्योंकि जो पास है मेरे वो सब मेरे अपने हैं। और मुझे तो कोई हिंदू कोई मुस्लिम नज़र नहीं आता है, मुझे तो कोई हिंदू कोई मुस्लिम नज़र नहीं आता है। हम सब भारतीय हैं और भारत ही हमारा नाता है। हम सब भारतीय हैं और भारत ही हमारा नाता है। और यही सोच को हम सब मिलके आगे तक बढ़ाना है, यही सोच को हम सब मिलके आगे तक बढ़ाना है। हिंदू मुस्लिम से आगे बढ़कर बस भारतीय कहलाना है, बस भारतीय कहलाना है। दूसरा शेर मैं एक पर्टिकुलर पर्सन के नाम करना चाहूँगा। सो उसके लिए कुछ ये है कि गरीबों के नगर में जब भी कत्लेआम होता है, गरीबों के नगर में जब भी कत्लेआम होता है, तुम्हारे बाजुओं में हुस्न लपर जाम होता है, तुम्हारे बाजुओं में हुस्न लपर जाम होता है। तुम्हें हिंदू से हमदर्दी ना मतलब है मुसलमान से, तुम्हें हिंदू से हमदर्दी ना मतलब है मुसलमान से। वफा का सबक गीता से ना लिया ना तुमने कुरान से, वफा का सबक ना गीता से ना लिया ना तुमने कुरान से। मगर मजहब का नाम आए तो तुम नारे लगाते हो, मगर मजहब का नाम आए तो तुम नारे लगाते हो। यहाँ दैरो हरम के नाम पर झगड़े कराते हो, और चलाया जंगली कानून इंसानों की बस्ती में, चलाया जंगली कानून इंसानों की बस्ती में। गिरे हैं मंदिर और मस्जिद तुम्हारी सरपरस्ती में, और मैं शायर हूँ जो देखूंगा वही हर बार लिखूंगा, मैं शायर हूँ जो देखूंगा वही हर बार लिखूंगा। तुम्हें गद्दार लिखा है तुम्हें गद्दार लिखूंगा, मैं शायर हूँ जो देखूंगा वही हर बार लिखूंगा। तुम्हें गद्दार लिखा है तुम्हें गद्दार लिखूंगा। और तुम्हें बस इतना समझाना चाहूंगा कि सभी कस्में सभी वादे इरादे टूट जाते हैं, सभी कस्में सभी वादे इरादे टूट जाते हैं। और हवस बुनियाद हो जिनकी वो रिश्ते टूट जाते हैं, हवस बुनियाद हो जिनकी वो रिश्ते टूट जाते हैं। और हिफाजत रात भर करती हैं आंखें चंद ख्वाबों की, हिफाजत रात भर करती हैं आंखें चंद ख्वाबों की, मगर वो भी सुबह तक आते आते टूट जाते हैं। और बदन से लाख बेहतर है बदन के अक्स का रिश्ता, बदन से लाख बेहतर है बदन के अक्स का रिश्ता। चटकते हैं जब आईने तो चेहरे टूट जाते हैं, चटकते हैं जब आईने तो चेहरे टूट जाते हैं। और शबे हिरा में आंसू तोलती पलकों को समझा दो, शबे हिरा में आंसू तोलती पलकों को समझा दो कि मुसलसल बारिशें होने से रास्ते टूट जाते हैं, मुसलसल बारिशें होने से रास्ते टूट जाते हैं। और अपना किरदार मैं कुछ यूं बयां करना चाहूँगा कि हम उस बस्ती से अक्सर आईने लेकर निकलते हैं, हम उस बस्ती से अक्सर आईने लेकर निकलते हैं कि तह दर तह जमीनों के जहाँ पत्थर निकलते हैं। और अंधेरों को हिकारत की नज़र से देखने वालों, अंधेरों को नफरत की नज़र से देखने वालों, अंधेरों से हमेशा सुबह के मंजर निकलते हैं। और हमें मालूम है कब लौ भड़कती है चरागों की, हमें मालूम है कब लौ भड़कती है चरागों की। और हमें मालूम है कब चीटियों के पर निकलते हैं और घुटन महसूस करते हैं जज्बात जो मुझसे, घुटन महसूस करते हैं जज्बात जो मुझसे। तो गज़ल बन कर ही मेरे जिस्म से बाहर निकलते हैं। और हुनरमंदी का दावा मत करो सागर की दुनिया में, हुनरमंदी का दावा मत करो सागर की दुनिया में, कि जिनको कुछ नहीं आता वो सब कुछ कर निकलते हैं, जिनको कुछ नहीं आता वो सब कुछ कर निकलते हैं। और आखिरी में उसके और हमारी लड़ाई का कंक्लूजन बस इतना हुआ कि कातिल बहुत जलील हुआ सर उतार कर, कातिल बहुत जलील हुआ सर उतार कर, और हमने दिलों को जीत लिया जंग हार कर। और हमसे मुकाबला है कहाँ तेरे बस की बात, कागज का जिस्म लेकर समंदर ना पार कर। और जब वक्त में मैं कुछ आगे बढ़ा
तो मैंने कुछ पलट के जब देखा तो मैंने रियलाइज किया और उस पर कुछ लिखा कि जरा देख पलट के सागर तेरे दिलदार कितने कितने, जरा देख पलट के सागर तेरे दिलदार कितने कितने, मैंने हर रोज निभाए सागर अपने किरदार कितने कितने, मैंने हर रोज निभाए सागर अपने किरदार कितने कितने, और मेरी खामोशी को मेरी कमजोरी समझ लेते हैं लोग, मेरी खामोशी को मेरी कमजोरी समझ लेते हैं लोग, अरे देख लो सागर पलट के दुनिया में भरे हैं मक्कार कितने कितने, जरा देख पलट के सागर तेरे दिलदार कितने कितने।